तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। और आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप रेडमी के किसी भी मोबाइल में कैसे वॉल्यूम इंक्रीज़ कर सकते हो। जैसा कि आपको पता होगा कि रेडमी के मोबाइल में जो वॉल्यूम है बहुत ही लो होता है, जिससे कि आपको सुनने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है या बात करने में बहुत ही थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो इसे इंक्रीज़ करने के लिए मैं यहाँ पे आपको कुछ मतलब सजेशन दूंगा, जिससे कि आप यूज़ करके आप वॉल्यूम इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो पहले क्या है कि आपको जाना होगा सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना होगा साउंड एंड वाइब्रेशन पर। साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको अगर यहाँ से कुछ भी कम है तो आपको फर्स्टली तो यहाँ पे आपको बढ़ा देना होगा। फिर उसके बाद आपको टर्न ऑफ पर क्लिक करना है। वहाँ पे आपको अगर साइलेंट या DND पर क्लिक है तो उसको आपको रेगुलर पर क्लिक कर देना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अगर आपको को का फ़ोन का फिर भी नहीं सही होता है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे अगर अपडेट आया है अबाउट फ़ोन पर, अगर आपका सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए आया है तो आप उसे अपडेट कर लेना है, जिसके बाद आपका डेफिनेटली सही हो जाएगा। अगर फिर भी आप अपने मोबाइल साउंड से सेटिस्फाइड नहीं है तो आपको क्या करना होगा कि आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जो कि आपको वॉल्यूम बूस्टर। आप सर्च करेंगे तो वो वॉल्यूम बूस्टर प्रो, इस ऐप को आप इंस्टॉल करना। ये बहुत ही अच्छा ऐप है और जिसे ये सिर्फ 11 MB का है, और आप देख सकते हो रेटिंग भी बहुत अच्छा खासा मिला है इसको 4.7 का। और इसे डाउनलोड कर लेना। मैं इसे डाउनलोड करके आपको शो करा देता हूँ कि आप कैसे इसे यूज़ कर सकते हो अपने मोबाइल में। तो इसे डाउनलोड होने में थोड़ा कुछ समय लगेगा, तो डायरेक्ट मैं दिखा देता हूँ डाउनलोड होने के बाद। तो आप देख सकते हो कि ये मेरे मोबाइल में डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसे कर रहा हूँ ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे स्लाइड करना है और स्टार्ट करना है। स्लाइड करने के बाद फिर आपको यहाँ से अलाउ कर देना है। फिर अलाउ करने के बाद अलाउ, एंड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे 130%, 160% एंड मैक्सिमम का। तो आपको क्या करना है, सिंपली अपने 130 पे, ठीक है, तो 130 पे और या तो 160 पे आप इसे चला सकते हो। तो इसे 160 पर चलाओ। मैं मैक्सिमम पे आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि मैक्सिमम पे चलाने से आपका डिवाइस जो है हार्म हो सकता है, थोड़ा सा डिवाइस आपका हार्मफुल मतलब ये डैमेज कर सकता है। तो इसे मैं सजेस्ट करूँगा कि 130 और 160 पर ही रहने दो, जिससे कि आपको अच्छा खासा वॉल्यूम मिल जाएगा। तो यही था छोटा सा वीडियो। अगर वीडियो हेल्पफुल हुआ हो आपके लिए तो वीडियो कर देना लाइक, कमेंट एंड अगर चैनल पे आप न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।